देखिए बच्चों, आज ऑल इन वन फॉर इंग्लिश पार्ट सी से क्लास यूकेजी आप लोग को वॉवेल्स के बारे में बताए थे। ए ई का प्रयोग हो चुका है और आज हम पढ़ेंगे वॉवेल साउंड ऑफ आई। स्वर ध्वनि का आई का उच्चारण करेंगे। जितने वर्ड लिखा हुआ है इसे सारे वर्ड में आई का प्रयोग हुआ है बच्चों। रीड अलाउड, जोर से पढ़िए। नीचे देखें, SHIP शिप, शिप मिस जहाज। KID किड, किड मिस बच्चा। RING रिंग, रिंग मिस अंगूठी। FIG फिग, फिग मिस होता अंजीर। FISH फिश, फिश मिस मछली। KITE काइट, काइट मिस पतंग। INKPOT इंकपॉट, इंकपॉट मिस दवात। ICECREAM आइसक्रीम, आइसक्रीम मिस आइसक्रीम होता है। BIB बिब, बिब मिस होता है गाती या छोटे बच्चे को गले में कपड़ा लगाना। RICE राइस, राइस मिस होता है चावल। SIP शिप, शिप मिस होता है घूट घूट जैसे पीना। LINE लाइन, जैसे चिन्ह है, लाइन खींचा हुआ, रेखा बना हुआ है। अब एक्सरसाइज में देखेंगे, रीड अलाउड एंड एनसर्कल द ऑड वन आउट। जोर से पढ़िए और सर्कल कीजिए ऑड, भिन्न है जो इसमें से एक। फर्स्ट वन इज डन फॉर यू, पहला एक आपको कर दिया गया है। फर्स्ट लाइन में देखें IG, इसमें देखें सभी वर्ड में IG है और जिसमें नहीं है वही भिन्न है, उसी को हम सर्कल करेंगे। FIG फिग, BIG बिग, PIG पिग। LID देखिए ये सबसे ऑड है, यानी इसको हम सर्कल करेंगे। DIG डिग, RIG रिग। सेकेंड लाइन देखें ING, इसमें सभी में ING का उच्चारण हुआ है। RING रिंग। MICE माइस, देखिए ये सबसे भिन्न है, हम माइस को ही सर्कल करेंगे। विंग, सिंग, किंग, पिंग, इसमें सभी में ING का प्रयोग हुआ है। थर्ड लाइन देखें IP, देखिए LIP, SIP शिप, टिप हो गया TIP टिप, DIP डिप। HID देखिए सबसे भिन्न है HID, इसको हम सर्कल करेंगे यानी गोला बनाएंगे। ZIP जिप। ISH देखें विश, डिंग, देखिए बच्चों इसमें पहले ही अलग है DING, इसी के हम गोला बनाएंगे यानी सर्कल करना है डिंग को। उसके बाद है फिश, FISH फिश, DISH डिश। पनिश है FPUNISH पनिश। और लास्ट वाला है फर्निश, FURNISH। नेक्स्ट देखें IT, HIT हिट, SIT सिट, FIT फिट, BIT बिट, KIT किट, JIG जिग। ये सबसे अलग है, JIG पर हम सर्कल करेंगे यानी गोला बनाएंगे। लास्ट लाइन देखें बच्चों, आइस, क्या लिखा हुआ है आइस, ICE आइस। ट्वाइस,
राइस, बुकिस, BOOKISH, यही सबसे भिन्न है, यानी बुकिस को हम गोला बनाएंगे, माइस, नाइस, आइस। और आज की पढ़ाई में हम यहीं पर समाप्त करते हैं। कल हम पढ़ाएंगे वॉवेल साउंड ऑफ ओ।